The spirit of Maharaj Harman Singh, sir, was... It actually was the spirit of New India. I think he was people's man. His life was to serve for the people. Being of the younger generation, he was not like many of the Maharajas. My sisters remember, and I think I remember too. He flew in the veranda where we were staying on that side of the palace, very low, almost to the height of the balcony, and waved to us, and we waved to him. और वो हमने last time उनको देखा फिर crash हो गया. जोधपुर का जो राजवंश हैं वो राठौड़ हैं और वे अपने आप को भगवान राम का वंशज कहते हैं. तो विश्व के इतिहास में कोई भी ऐसा राजवंश, कोई भी ऐसा परिवार आपको नहीं मिलेगा जिसकी एक पीढ़ी से लेके 13 पीढ़ी तक लगातार एक के बाद एक युद्ध के मैदान में वीरगति को प्राप्त करना. इसलिए राठौड़ वंश की जब 13 पीढ़ियाँ एक के बाद एक रण क्षेत्र में काम आ गई, उस वक्त ऐसा लगा कि ये ऐसा वंश तो इस पूरी धरती पे नहीं दिखाई देता है जिसकी पीढ़ियां एक के बाद एक रण क्षेत्र में युद्ध को प्राप्त हो रही है. बड़हठ बंका देवड़ा, करतब बंका गौड़, हाड़ा बांका गाढ़ में, रण बंका राठौड़. बल और हठ में देवड़ों का कोई सानी नहीं है और राजनीति में गौड़ माहिर होते हैं. हाड़ा समूह में भारी होते हैं और राठौड़ों का रण में कोई सानी नहीं. तभी तो इन्हें रणबंका की उपाधि मिली हुई है. We didn't have an infantry actually. We only had cavalry. And infantry came later, much later. In the Second World War, Jodhpur cavalry was very famous, and apart from the Mughals, where we were sometimes fighting them, sometimes with them, or fighting for them. At that time, we had about 50,000 cavalry that could be assembled from the different jagirdars. That's how it was done.
Haifa is considered as the world's last successful cavalry charge. So Jodhpur Lancers, along with Hyderabad and Mysore, were called for this Haifa expedition. They were on horses with swords and spears, facing machine guns. Haifa was not captured for 300 years till now. Broad daylight, 12 noon, in 2 hours, Jodhpur Lancers captured Haifa. तो यहाँ के ऐसे शूरवीरों को जन्म देने के पीछे जो कारण है वो यहाँ की मातृशक्ति को दिया जाता है। यहाँ स्थिति ये होती है कि पिता युद्ध के मैदान में वीरगति को प्राप्त हो रहा है और माता जो है वो उसके पीछे सती हो रही हैं और उसका बेटा जो है वो पालने में ही सीख ले रहा है। हूँ बलिहारी रानिया जाया वंश 36 चूर्ण सलूणो शेर ले मूल समपे शीश। उन रानियों पर मैं बलिहारी हूं जिन्होंने 36 वंशों को जन्म दिया। न्यौछावर हूं उन माओं पर जिनसे जन्मे शूरवीर। शेर भर आटे के बदले जो सिर बलिदान कर देते हैं। इन्हीं 36 राजवंशों में से एक है राठौड़ राजवंश, जिनकी महारानियों में शुमार राज राजेश्वरी महारानी साहिबा भटियाणी जी ने 16 जून सन 1923 को महाराज कुमार हनुमंत जी को जन्म दिया। महाराजा हनुमंत सिंह जी का जो लालन पालन है वो उनके परिवारजनों के सम्मुख हुआ। विशेष रूप से महाराजा उमेद सिंह जी और उनकी महारानी बदन कंवर भटियाणी जी का प्रभाव उन पर अधिक था और जब शुरू में 7-8 वर्ष की अवस्था में थे तभी उन्हें चौपासनी में भेजा गया था। दिस स्कूल वॉज द बेसिक स्कूल दैट वॉज दैट्स वेयर ही वॉज सेंट एंड ही वॉज रबिंग शोल्डर्स विद द कॉमन Marwadis, he would be meeting and that would be his populace. From here, he went to Mayo College. Now that is very interesting in the sense, Mayo College is again 150 years old school and it was started by the British. They wanted to give education to the princes, as they say, that who rules the oceans wins. And when Duke of Wellington won at the Battle of Waterloo, he commended that this battle has been won on the playgrounds of Eton and Harrow. And that was the concept that the British wanted to put in Mayo College. The very funny story, he was going to Mayo College and my grandfather's younger brother was going to England and they were chatting and Bada Babji, at that time he was Maharaj Kumar Sahib, Bada Maharaj Kumar Sahib, the heir apparent. He said, Tiger, what are you taking? He said, I'm taking 4 trunks. So he said, what? He said, why, what are you taking? He said, I'm taking 6 horses, I'm taking 15 servants, barber, cook, I'm taking my polo string, I'm taking my car, I'm taking this. So Mayo College was very much a royal college. Bada Babji chose after that to go to government college. And that's where he actually picked up a lot of modern ideas. And I think he understood the other side of colonialism. So I think government college years were very profound for him. One of his former principals had spoken to me that he was such a brilliant person. For one of the school plays, he invented a dagger, or he made one, which was when plunged, it would go inside and blood would spurt out. He had done that for the school play. Thank you.
That's why I was saying he's one of the youngest members to get his own solo show at the Magic Circle in Piccadilly. जमाने में ये परंपरा थी कि जो भी राज्य का उत्तराधिकारी होता था, बड़ा महाराज कुमार होता था, उसको अपने राज्य के क्रियाकलापों और राज्य शासन की समझ जो है वो बचपन से ही देनी शुरू कर दी जाती थी। ऑलमोस्ट मोर देन 550 ईयर्स हो गए, लेकिन गोल्डन पीरियड जो मारवाड़ का है वो महाराज अमित सिंह जी के टाइम में माना जाता है। उन्होंने ये नहीं देखा कि भाई ये प्रिंस है या मेरे बच्चे ये हैं, तो कहीं पर भी कोई प्रोजेक्ट वर्क होता था या कुछ भी होता था, ऑन फील्ड in the front, at the front, he used to send Maharaja Hanuman Singh ji, so that he can gather first-hand information, so that when he is at the decision-making position, he would be able to take the right decisions. उन्हें भारत की अलग-अलग रियासतों में भेजा गया। वो कश्मीर पधारे, फिर उसके बाद ग्वालियर पधारे, मैसूर पधारे, ट्रावणकोर पधारे और बड़ौदा पधारे। ऐसी कई रियासतें थी भारत की जहां उनको भेजा गया और वहां के अलग अलग डिपार्टमेंट्स में उनको काम करने का अनुभव दिया गया। जब वे सचिवालय में बैठते थे तो लोगों से दरख्वास्त सुनते थे। वो तो एक हरिजन महिला जो है अपनी दरख्वास्त लेके आई थी, अपनी एप्लीकेशंस वो देना चाहती थी, तो बाहर जो प्यौन खड़ा था उसको उसने पकड़ा दी। और जब प्यौन अंदर लेके आया तो महाराजा हनुमंत सिंह जी ने कहा कि ये किसकी दरख्वास्त है, आप ये प्रार्थना पत्र कौन लेके आया है? उसने बोला कि वो अंदर उनको नहीं आने दे रहे हैं बिकॉज वो हरिजन है। तो उन्होंने बुलाया और बोला कि मेरे पास कोई जातिवादी नहीं है, और वो लेडी थे, बहुत डर के आए ना, अपनी अर्जी दी। फिर उनके जो बेटे हैं ना वो जज बने और उन्होंने अपनी बुक में ये बात लिखी, और वो बाप जी को कहीं मिले, उन्होंने बात सुनाई है कि मेरे माँ थे, आपके फादर ने ऐसा करा, कितने महान व्यक्ति। महाराजा हनुमंत सिंह जी का विवाह द्रांगदरा रियासत में तय हुआ था। The marriage, by all accounts, you look at the album, you hear the stories, it was a magnificent marriage. कि इतनी भव्य थी कि हाथी पे बैठ के और रुपयों के थैले पीछे रख के वो और यूं लुटाते हुए घंटाघर में से वो के एक सवारी इनकी शादी के वक्त निकाली गई थी, कि इतना भव्य था कि सारा शहर रोमांचित हो गया और यूं हो गया हो गया, बहुत भव्य पैमाने पर। और बड़े धूमधाम से महाराजा उमेद सिंह साहब स्वयं जो हैं वो उस बारात में साथ पधारे थे, और राजकुमारी कृष्णा कुमारी जो धर्मदरा हिजाइनेस राज राणा महाराजा धीराज घनश्याम सिंह जी की पुत्री थी, उनके साथ उनका विवाह संपन्न हुआ। ।2008 में मैं राजमाता कृष्ण कुमारी जी से मिला था, वो काफ़ी बातें कर रहे थे, तो हनुमत सिंह साहब जी पे फिर उन्होंने बताया कि जब शादी होकर आए थे तो उन्होंने बोला कि जगत मैं सुबह उठी तो मैंने देखा बाप जी हैं नहीं, तो मैं बाहर गई टेरेस पे, तो टेरेस से नीचे देखा तो 8-10 मैकेनिक खड़े थे और एक नई विंटेज कार जो है इम्पोर्ट होके आई थी। एंड सडनली ही लुक्ड अप एंड ही सेड के मैम यू सी व्हाट आई डू, और पूरी कार को, नई कार को उन्होंने मतलब खोल के मैकेनिक्स को समझाया, उसकी पूरी वर्किंग, उसके पार्ट्स का वो, और वापस रीअसेंबल करी। इसके अलावा महाराजा हनुमंत सिंह जी अनेक प्रकार के खेलों में भी रुचि रखते थे, साइकिल पोलो उनका प्रिय खेल था, लेकिन वो स्थानीय खेलों को बहुत समर्थन करते थे। महाराजा हनुमंत सिंह जी के दो खेल बहुत प्रिय थे, एक जलेबी रेस
हाथ और पैर बंधे हुए हैं और वो कूद कूद के दौड़ेंगे और वो रस्सी दोनों पकड़े हुए आगे चलते जाएंगे और आपको जंप करके उस जलेबी को अपने मुंह में खाना है। एक खेल और था जो सैन्य प्रशिक्षण की श्रेणी में भी आता है और उसको स्थानीय भाषा में बोरा रेस बोलते हैं। He was a true sportsman. He had this great talent and interest in firearms. He in fact had his own firearms factory in the fort. But at the same time, he was talking with the army also. And there was a Tommy gun he had invented. There's a photograph of him in this room showing it to Mountbatten and army. He had a gun-mounted camera, which he had done. It didn't shoot. It was only for pointing the camera. He also invented the famous pen pistol, which you must have read about. It's your typical kind of 007. You then pull it, break it like that, and as you can see, that is where you insert the cartridge. Now, he wasn't the cliched sportsman that he played just polo or, you know, big game shooting. He did all of that. He played polo in Mayo College. There's a big cup in Babji's collection of his wedding polo match. So he did all that, but he was actually an adventurer more than anything else. And towards the end, I mean, his life was so short, but towards the end it was flying, I think. And he really pushed the boundaries and his sense of adventure and sport in flying. My grandfather actually was the pioneer of flying, and he made every member of the family fly. Not only every member of the family, every senior officer had to learn to fly. हमारा जो मैसेंजर ने इस टाइम यहाँ पे एविएशन और जोधपुर फ्लाइंग क्लब की स्थापना की, तो उमेश सिंह साहब जी की जो ओपनिंग स्पीच है फ्लाइंग क्लब की, उसमें उन्होंने क्लियरली मेंशन किया कि इट इज़ मच सेफर देन द इंडियन रेलवेज. फिर ब्रैकेट में लिखा है कि मारवाड़ रेलवे इज एक्सेप्शन बिकॉज दैट वाज द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस ही हैड इन हिज सिस्टम्स दैट नथिंग कैन गो रॉन्ग. महाराजा हनुमंत सिंह जी की जो अभिरुचि है उसको जब हम देखते हैं तो उसमें पहला जो प्रभाव है वो जोधपुर रियासत में फ्लाइंग क्लब होना है, क्योंकि जोधपुर रियासत मेरे ख्याल से उत्तर भारत की एकमात्र रियासत थी जहाँ फ्लाइंग क्लब 1932 में बना दिया गया था. He's the only one who have landed the smaller aircrafts yahan par 100 foot ke ramparts pe, and yahan se take off bhi he used to do. He was a bit of a daredevil flyer, I have to say. He was rash, and that's one of his things. And there's so many stories of him, you know. In the archives there's a letter from the Civil Aviation Authority saying that you flew too low here, and you know, why did you do that, and all that. So he loved the thrill of flying, of speed. Mm-hmm.
मारवाड़ के सबसे पॉपुलर महाराजा जो हनुमंत सिंह साहब के पिताश्री थे, उमेश सिंह साहब, जो आधुनिक मारवाड़ के निर्माता कहलाते हैं, जो कुछ मारवाड़ में है वो उनकी वजह से है, उनका अचानक एक अपेंडिक्स से डेथ हो गई। तो एक तो उनके परिवार पर, राज परिवार पर ये बहुत भारी विपदा आ गई। We were 25, and just a few months. In fact, grandfather used to say, his grandfather was also very young when he died, he was 43. And he always used to say, "Ye time aayega, I will not see it." So it was a great sudden blow for the family, the state, for everybody. Raj parivar mein jab mrityu hoti thi, to Raja kabhi funeral ground pe nahi jata tha. And Umesh Singh Sahab ji ki death ke baad mein jab yahan funeral hua, to he attended. And as a son, whatever rights जो होते हैं father के लिए वो ही completed. शुरू से ही जब जोधपुर के शासकों का राज्याभिषेक होता है तो उस वक्त 151 तोपें चलाने का रिवाज है, तो वो धमाके जो हैं वो संकेत होते हैं पूरी प्रजा में और पूरे ग्रामीण क्षेत्रों में कि एक नए महाराजा का जो है वो राज्याभिषेक हुआ है, और ये उस खुशी के रूप में उन सबको जो है वो सूचना प्रस्तुत करता है। उनके राज्याभिषेक में 18 बड़े बड़े राजा शामिल हुए थे और अनगिनत सामंत और वो सब इकट्ठे थे। बहुत भव्य उनका राज तिलक हुआ। हिजायनस हनुमंत सिंह जी के आग्रह पर ही वो अली अकबर खान साहब जोधपुर में आए। वो हनुमंत सिंह जी चाहते थे उनके पिताजी अलाउद्दीन खान साहब को बुलाना। सो ही सेड नो आई कांट, आई एम अटैच्ड टू माय स्टेट, आई विल नॉट, इफ यू लाइक यू कैन टेक माय यंग सन। सो दैट्स हाउ अली अकबर केम हियर। वो स्थानीय और शास्त्रीय संगीत को बहुत पसंद करते थे। उनकी खूबी थी कि हमारी जो परंपरागत शैली का जो संगीत है, ये संगीत हमेशा के लिए जो है वो आगे पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को वो ध्यान में रखते हुए संगीत के प्रति बहुत रुचि रखते, और संगीत के लिए उन्होंने न केवल नभवानी के अंदर एस्टेब्लिश किया बल्कि उन्होंने 5 दिनों का अंतरा एक बड़ा जो है वो अखिल भारतीय संगीत सम्मेलन का आयोजन का उन्होंने प्रस्ताव रखा था। मतलब उत्ता म्यूजिक का था, वो बोले 8 घंटे मेरे से सुनते थे और उनको नींद नहीं आती थी जब तक वो मेरा सुने नहीं। तो बोले कभी भी बुलाते थे और मैं तो कभी कभी थक भी जाता था। जब तक रिकॉर्डिंग सिस्टम नहीं आया, रिकॉर्डिंग सिस्टम आने के बाद फिर मुझे थोड़ा आराम मिला कि चलो रिकॉर्ड से वो सुन लेते थे, नहीं तो मुझको रेगुलर 8 घंटा मतलब सुनना म्यूजिक, और वो सो भी रहे हैं पर वो सुनते थे। He had no real training in this, but he had a very good ear. He Alibu told me that he used to play late at night. So he said if I got slack and made a wrong note, he would say, in his half sleep.
महाराजा हनुमंत सिंह जी को ये सरोद इंस्ट्रूमेंट का साउंड बहुत पसंद था और अली अकबर खान साहब उनको सुनाने वाले थे, तो इससे बढ़िया क्या जोड़ हो सकता है। महाराजा साहब के आग्रह पे अली अकबर खान साहब मान राग बजाते थे, तो मैं आपको वही मेरी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ। Like all the rulers at that time in 47, on the table you had three options. You could accede to India, you could accede to Pakistan, or you could stay independent. That was a clear understanding. Maharaja Hanuman Singh ji ka jo focus tha, wo welfare of the people of Marwar tha. Personal nahi tha. Aur unhi darmiyan mein kehte hain ki Dholpur aur Bhopal ke jo nawab hain, unke madhyam se महाराजा हनुमंत सिंह जी की जिन्ना के साथ एक मीटिंग 6 अगस्त को जो है वो तय होती है। उस मीटिंग में सिर्फ वो तीन बातें रखते हैं अपनी तरफ से। वो कहते हैं कि मैं अपनी प्रजा को जो है वो सुखी देखना चाहता हूँ, खुश देखना चाहता हूँ, इसलिए मेरी प्रजा के लिए जितने भी खाद्यान्न की दिक्कत कभी आए तो वो पूर्ति जो है वो आपके द्वारा की जाएगी। दूसरी शर्त थी कि हमारे यहाँ पर हथियारों का जो है वो निष्पक्ष रूप से जो है वो हम आयात कर सकते हैं, उनको बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं और हम रख सकेंगे। तीसरी शर्त थी कि मेरा जो राज्य है वो आज भी एक बंदरगाह से जुड़ा हुआ है, तो क्या इसकी गारंटी दी जा सकती है कि भाई मेरे यहाँ से जितने भी सामान है वो इस बंदरगाहों से निःशुल्क किसी भी तरह की किसी भी टैक्स से जो है वो नहीं गुजरेंगे, कोई फॉर्मेलिटी नहीं होगी, तो ये चीज़ मुझे जो है वो प्रदान करते हैं आप, तो मैं इस पर विचार कर सकता हूँ। So Jinnah apparently gave a signed a blank sheet of paper and stood it across the table. So I said, okay. He told, thank you, Mr. Jinnah, we'll think about it. So then Jinnah snatched back the piece of paper, took it away. And that's what happened. उसके बाद वो जोधपुर आ जाते हैं, फिर अगले दिन वापस वो दिल्ली जाते हैं, फिर सरदार पटेल के साथ उनकी 8 को और 9 को मीटिंग तय होती है। उस मीटिंग में वो सरदार पटेल को ये तीन बातें दोहराते हैं, तो सरदार पटेल उस वक्त महाराजा हनुमंत सिंह जी को आश्वासन देते हैं कि वे उनकी तीनों बातें स्वीकार करते हैं, और उसके बाद वो 10 को वापस दिल्ली जाते हैं रात को और 11 को सुबह वो दस्तखत कर देते हैं। So that was in the time my father stood out. He wanted certain conditions. Long years ago, we made a tryst with destiny, and now the time comes when we shall redeem our pledge. At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom.
तो लोगों के प्रति उनका जो स्नेह था, इससे उनमें लोगों की जो सद्भावना थी वो इतनी ज़्यादा थी कि उनकी वजह से ना तो यहाँ कोई कम्युनल राइट हुआ जिसकी बहुत चर्चाएं चलती थी। मैंने सुनी है कि वहाँ ये हो गया, वहाँ हो गया। रेलवे स्टेशन पे वे स्वयं जो है वो उपस्थित होते थे, ये उनकी खूबी थी। और वो लोगों से मिलते थे और कहते थे कि आप भारत छोड़ के क्यों जा रहे हो। लोगों का हाथ पकड़ लेते थे और कहते थे कि आपको क्या समस्या है, मारवाड़ में आप क्यों नहीं रहना चाहते हो। मैं ये गारंटी लेता हूँ कि आपके और मेरे अधिकार समान रहेंगे यहाँ पर। क्योंकि मेरे पिता ने कहा था कि हिंदू और मुसलमान मेरी दो आंखें हैं, तो उस स्लोगन को, उस कोटेशन को महाराजा हनुमंत सिंह जी वापस यहाँ उस विस्थापन के समय में चरितार्थ करते हैं। तीस मार्च 1949 को जब हनुमंत सिंह साहब ने यस किया कि हम उसको राजस्थान का एकीकरण का दिन मानते हैं, उसको आज भी राजस्थान दिवस मना रहे, तो उनकी कैसी धौंस होगी ये आप देख लो। अब उन्हें लगता है कि उन्हें अपने लोगों के लिए कुछ करना चाहिए, क्योंकि तब तक ऐसी घोषणाएं की जा चुकी थी कि अब भारत के जो है वो प्रथम आम चुनावों को संपादित किया जाएगा। जब ये सब तारीखें तय हो गई तब महाराजा हनुमंत सिंह जी के पास बहुत सारे लोग मिलने के लिए आने लगे, और उन लोगों ने उनको बताया, महाराजा हनुमंत सिंह जी को, ये शासन व्यवस्था से जोधपुर के लोगों को फ़ायदा कम और नुकसान अधिक हो रहा है। तो वो पूछते थे कि ऐसा क्यों, तो वो कहते थे कि जब आपका शासन था तब हमें न्याय मिलता था, हमें जो हमारा काम होता था वो शीघ्र हो जाता था। तो ये सब जब बातें वो सुनते थे तो बहुत आहत होते थे, और लोगों को ऐसा लगने लगा कि अगर पहला आम चुनाव होता है तो उस आम चुनाव में हमारा अगर कोई प्रतिनिधित्व कर सकते हैं तो महाराजा हनुमंत सिंह साहब कर सकते हैं। So Jainan Mias used to come and plead with him. He was so confident and say that, you know, Johannes, don't do this, don't humiliate yourself. तो एक मीठे शब्दों में उन्होंने व्यास जी का सम्मान भी रखा और उन्हें यह भी जताया कि मैं खुद खड़ा हो जाऊंगा तो भी जीत जाऊंगा, बिना पार्टी के भी जीत जाऊंगा, तो इसलिए मुझे इतना नीचे गिरने की जरूरत नहीं है। उस टाइम लोगों का विश्वास और लोगों के चेहरे देख के कि घबराए हुए आंखों में विश्वास, तो उन्होंने नारा दिया, मैं थासू दूर नहीं, जो आज तक गांव में लोग याद करते हैं। तो पब्लिक को ये बोला कि अभी मैं महाराजा नहीं हूं, आप महाराजा हैं। तो ये भावना उनकी थी उसी समय। उन्होंने दो जगह से चुनाव लड़ा था, एक लोकसभा और एक विधानसभा, तो एक जोधपुर से और एक जालौर से। और लोगों ने भी उस चीज को एक्सेप्ट किया और बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट करा। मतलब आप मानिए आज भी इंडिया में मैक्सिमम वोटिंग परसेंटेज क्या रहता है, जैसे कोविड वाज न्यू फॉर एवरीबॉडी, सो इलेक्शंस वर न्यू फॉर एवरीबॉडी। ही वाज गोइंग टू दैट rural seat where Jainan Vyas was fighting from to check up on the counting. He virtually knew that he was winning, all the news was coming in, but he was very worried about that particular seat. तो इसलिए वो जोधपुर से पधारते हैं और अपने निजी विमान से, और जब यहाँ से उड़ान भरते हैं तो he was coming down and it is thought that he was wanting to land in the riverbed. And over the plane, like he'd done before, but this time the sun was in his eyes, and there were telegraph wires going across, which he hadn't seen till he got right too close. But when he pulled up, that's in the report. That is the plane was pulled up at the end, but he couldn't make it, and he went to that.
आ रजवट री आन भूपत रे रहती भुजा था बिन राजस्थान हणवंत सी बिलखो हुए। इस राजपूताना के क्षत्रियत्व की प्रतिष्ठा इस राजा के हाथों सुरक्षित रहती। हे हनुमंत सिंह, आपके बिना राजस्थान बिलखने लगा है। Situation here, people were very angry, and in fact, Jaina and Vyas, who had come to condole, couldn't get out. The people at the angry people at the gate. So my grandmother said, "Give him my." She had a Cadillac with black glass, parda gadi. I said, "Put him in that and take him out of the back gate." So that's how he got out. Otherwise, he would have been lynched. My eldest sister was the most affected because she understood best. I was only 4 years old. I didn't really know what was happening. I was told father has gone away for a long time and I have to, that's the Rajtilak ceremony happening, that you'll have to now assume a lot of responsibilities on his behalf. पीछे आप देख रहे हैं ना, ये पीछे वरांडा, ये पूरा वहाँ जाता है। उस लास्ट जो एरिया है वहाँ पर राजमा साहब और बच्चे और मेरे ग्रैंड मदर इन लॉ सब वहीं पर रहते थे। तो प्लेन देखा, बहुत लो था, ऑलमोस्ट द हाइट ऑफ द बालकनी, एंड वेव टू अस एंड वी वेव टू हिम। और वो हमने लास्ट टाइम उनको देखा, फिर क्रैश हो गया। बट ही वॉज अ गुड फ्लाई, आई एम टोल्ड ही वॉज एक्चुअली ही वॉज गुड इन एवरीथिंग। He just mastered everything. And for my mother, of course, it was absolutely completely shattering. She was only about 25 then. राजमा साहब फरमा रहे थे कि मेरे को ऐसा लगा कि मेरी तो सब जिंदगी खत्म होगी, तो मैं क्या करूंगी। पर जब तीनों बच्चों की तरफ देखा तो उन्होंने कहा मैं हिम्मत नहीं हारूंगी। राजमाता साहब का जो बॉन्डिंग थी मारवाड़ की राज परिवार के प्रति, उससे वो पीरियड उन्होंने सारे चैलेंजेस फेस करते हुए निकाला, बच्चों में ये इंस्टिल किया जो भी वैल्यूज़ हैं ऑफ देयर एंसेस्टर्स। तो राजमा साहब मुझे फरमा रहे, मैं बहुत घबरा रही थी बिकॉज उस टाइम तो ऐसा था कि मिसेस गांधी को हराने वाला कोई पैदा नहीं हुआ है। तो जनता के बीच में गए तो जनता ने कहा हम आपको जिताएंगे, आपकी मर्जी, आपको खड़ा होना पड़ेगा और आपको हम जिताएंगे क्योंकि आपकी जीत हमारी जीत होती है। तो उस टाइम राजमा साहब ने नारा दिया, समय बदलो संबंध नहीं बदलो। So he won a thumping majority, 31 seats out of 35 in the assembly in all four parliamentary seats. And Jaina and Vyas lost both in Jodhpur and his regional seat. So, but what really got me fully committed was the kind of reception I got. You can't imagine in 1970, at the height of Mrs. Gandhi's power and her opposition to the princes. So that was happening at that time. And yet I got a resounding reception here, the people of Jodhpur. जब जोधपुर पहुंचे तो रेलवे स्टेशन से किले जाते 8 घंटे लगे। So I thought, you know, they don't know me. It's my
father, my grandfather, and the others before them that they respect. So I have to return that love and respect in some way. It was very frightening at that time. I mean, awe-inspiring at the same time. But over time, I realized that people understood. Then I set about making some trusts and things, one in my father's name. School and a couple of girls' hostels, and doing some rural charitable work. I think he was people's man. His life was to serve for the people. Hanwant Singh Saab was only 24 years old when he became Maharaja at this critical time, but he handled himself like a seasoned veteran. Look at the way he dealt with Jinnah, with Sardar Patel, with Mountbatten. My father used to be very open and used to meet directly with people. The spirit of Maharaja Hanwant Singh Saab was, it actually was the spirit of New India. You know, not many people know that when he was early teen, mid-teens, he was actually passionately anti-British. And he used to go into the Blue City, what we call now the Blue City, the old Wall City, and he used to put up posters, anti-British posters. So his spirit was actually the spirit of New India. But that's the story which has got lost, his spirit. इस राजपूताना के क्षत्रियत्व की प्रतिष्ठा इस राजा के हाथों सुरक्षित रहती। ये राठौड़ कहता था कि मैं थांसू दूर नहीं। Hey, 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 hey